अरे बाप रे दोस्तों, इस बंदे ने तो अपनी माँ को मरते मरते बचा लिया। दरअसल दोस्तों, इस आदमी की माँ की दोनों किडनी खराब होती है, जिसके ऑपरेशन के लिए इस बेचारे आदमी को 5 लाख रुपए की सख्त जरूरत होती है। और तभी दोस्तों ये आदमी भागकर अपने मालिक के पास आकर बोलता है, अरे मालिक साहब, आज मेरी माँ की दोनों किडनी खराब हो गई, जिसके ऑपरेशन के लिए डॉक्टर ने 5 लाख रुपए मांगा। प्लीज आप मेरी मदद करके मेरी माँ की जान बचा। और तभी दोस्तों ये घमंडी मालिक इस बेचारे आदमी से बोलता है, मैं तुम्हें एक ही शर्त पर पैसे दूंगा, अगर आज तुमने इन सोने के तारों से एक सच का पेड़ बना दिया, और हाँ, अगर तुमने इन तारों से पेड़ नहीं बना पाया तो मैं तुम्हें जेल में डलवा दूंगा। जिसे सुन दोस्तों ये आदमी लग जाता है बिना खाए पिए इन तारों से सच का पेड़ बनाने में। और फाइनली दोस्तों ये आदमी दिन रात कड़ी मेहनत करके ऐसा पेड़ बनाता है जिसे देख आप भी चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक माँ अपने बच्चों को अपने पेट में 9 महीने पालती है। तो आज इस माँ के लिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये इमोजी लिख दो। और अंत में दोस्तों ये आदमी इन सोने के तारों से बहुत ही अच्छा पेड़ बना देता है, जिसको देख मालिक भी हक्का बक्का रह जाता है।